आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि आप नो कॉपीराइट म्यूजिक कहां से लेंगे। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आपका नो कॉपीराइट म्यूजिक कहां से लेंगे आपको पूरा इस वीडियो में पता चल जाएगा। तो चलो बताते हैं, उससे पहले वीडियो को लाइक कर लेना, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेना। को सबसे पहले करना क्या, आपको सबसे पहले आपको गूगल पे जाना। सिंपली सबसे पहले करना क्या, सिंपली आपको अपने गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद देखो यहाँ पर आपको जो है यूट्यूब स्टूडियो जो है कि आपको डेस्कटॉप साइट पे खुलना है, तभी आप यहाँ से वो साउंड ले पाएंगे। तो करना क्या, सिंपली देख सकते हैं मैंने सर्च किया youtube.studio.com, इस प्रकार से मैंने यहाँ पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद देखो इस प्रकार से आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो करना क्या, सिंपली आपको इस पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा देर वेट करना है। इस प्रकार से आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। जब पहली बार खुलेगा तो आपको वहाँ डन लिखने के लिए बोलेगा, तो डन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो सिंपली करना कि आपको कॉर्नर में एक मिलता होगा आपको ऑडियो लाइब्रेरी, जो है कि यूट्यूब पर खुद का लाइब्रेरी है। तो करना क्या, सिंपली आपको इस पे क्लिक कर देना है। जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसमें देख सकते हैं बहुत सारा म्यूजिक है। मान लो हम एक म्यूजिक आपको क्लिक करके सुनाते हैं, देखना कैसा लगेगा म्यूजिक। सिंपली मैंने ये वाला क्लिक किया, देख सकते हैं यहाँ से आप म्यूजिक कोई सा भी एक डाउनलोड कर सकते हैं। देख सकते हैं इधर आपको डाउनलोड करने वाला ऑप्शन इधर देखने को मिल रहा होगा। इस प्रकार से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब और दूसरा तरीका आपको बताऊंगा। सब सिंपली करना क्या, सिंपली आपको यूट्यूब पे जाना है। करना क्या, सिंपली आपको यूट्यूब पे जाना है। यूट्यूब में जाने के बाद सिंपली आपको यहाँ सर्च करना है NCS, इस प्रकार से आपको यहाँ सर्च करना है NCS और यहाँ से आपको डन कर देना है। इस प्रकार से डन करेंगे तो देख सकते हैं यूट्यूब का खुद का लाइब्रेरी है। यहाँ से भी आप ले सकते हैं, बहुत सारे यूट्यूब पर यहाँ से भी लेते हैं। इस प्रकार से स्क्रॉल करेंगे तो बहुत सारा आपको म्यूजिक देखने को मिलेगा। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताइए। अगर चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।